Assalamu alaikum student. Today we are going with some examples of Lagrangian and Hamiltonian. And before doing this, I would like to revise the previous lecture. I would like to give you the summary of the previous lecture. In the previous lecture, we have discussed some applications of Euler-Lagrange equation and what we have found. We have found that the Euler-Lagrange equations in the case of the distance, it is giving us the straight line between two points. It gave us the straight line between two points if those two points lie in the plane. We had the equation f of x, f dependent on x. X was the independent variable, and our Lagrangian was L, which was dependent on x, f and f prime, where f prime is the derivative of f with respect to x. And we had the Euler-Lagrange equation, which was partial L by partial F minus d by dx of partial F by partial X prime equal to 0. And from that, what our functional was, it was the shorter, it was the equation of the distance between two points, or distance between two curves, that was under root of 1 plus F prime y whole square. And when we put that into Euler-Lagrange equation and we solve the Euler-Lagrange equation, we got the distance as an equation of straight line. It means that in a plane, if we are having two points and we want to find the distance between these two points, we have a straight line. We have the equation of the straight line, or straight line is the shortest distance between those two points. And the other application was about a particle which was moving in the conservative force field. And what we have found, we have first took the Lagrangian, we have derived the Lagrangian. What was the Lagrangian? It was T minus V, and T for the particle moving with the having position x and moving with the velocity v. It was half m, where m is the mass of particle, summation I is from 1 to 3 vi, where v is the velocity of the particle, and having three components because the particle is moving in space. So the Lagrangian contains a T, which is half m summation I equal to 1 to 3 vi square minus the v. What was the v? We assumed that the potential, what is the potential? The potential due to which force is caused. The potential is u, and it is dependent on the position vector. It always depends on the position of the particle. Why? What is the potential energy? The potential energy is due to the change in position of the particle. That's why our potential is also dependent on the position of the particle. So our L was T minus V, which is half m summation I is equal to 1 to 3 VI square minus U of X. And afterwards, we put the derivatives of the Lagrangian with respect to x and with respect to, x and with respect to x prime in the Lagrange equation. We got three Euler-Lagrange equation in that case. And what we had the equation which shows the Newton second law of motion, or force is equals to mass into acceleration. That was the equation. Now, those were the applications which we did. And afterwards, we saw several types of Euler-Lagrange equation. The first type of if we are having more than one function, and if we are, what was the basic type? The basic type was that our Lagrangian, which was dependent on one independent function and one dependent function. Lagrangian was a function of x, y and first derivative of y. The other case was Lagrangian of x, y, y prime and higher derivatives of y were included. The other cases we had Lagrangian of, I used to put the curly brackets every time, and that's wrong. Why? Because these curly brackets, they are
not the way we write Lagrangian. All right, Lagrange of x, y, let us say z, y prime, z prime. All right, these are included, or Lagrange of x, fi's, fi primes are included. And the next case was when we had Lagrange of x size with f, and first derivative with respect to xi of f were included, I is equals to 1 to n. And the next case was when Lagrangian included not only xi's but fi's and fj's, sorry, and fj comma i's. J varies from 1 to m and I varies from 1 to n. And the last case was, we have discussed Lagrangian with the 1x, two functions y and z, and y prime and z prime, and so on. The nth derivative of y, and x1 and x2, the last case, what was it? We had a Lagrangian of x1 and x2, y and z, the first derivative of y with respect to x1, the first derivative of z with respect to x1, second derivative of y with respect to x2, first derivative of y with respect to x2, z with respect to x2, and so on up to nth derivative of z with respect to x2. This was our Lagrangian. And so we have discussed all types of Lagrange equation in all these cases. Now we are going to discuss some applications related to the Lagrangian and Hamiltonian, and before going to the generating functions, we have to discuss it first so that we can understand in several situations what Lagrangian we have, what Hamiltonian we have, how can we find out Lagrangian and Hamiltonian. And in this case, we are having some very simple things, that our Lagrangian is t minus v and our Hamiltonian is t plus v. Our Lagrange equation is partial L by partial Q equal to d by dt of partial L by partial Q dot. And this Lagrange equation is a special case of Euler Lagrange equation. And what our Hamiltonian equations were, you know it better. Alright, let's go. Here are some examples related to Lagrangian and Hamiltonian. First of all is example of a falling mass. Bahut simple si example hai Newtonian mechanics ki aur badi mashhoor si hai. Consider a point mass m falling freely from rest. Ek point mass hai. Mass kya hai? M. Rest mein hai, wahan se gir raha hai niche. By gravity. क्योंकि ग्रेविटी उसके ऊपर एग्जर्ट कर रही है, इसलिए तो नीचे गिर रहा है. यहाँ से आप एक चीज छोड़े, नीचे गिरती है. कोई मास है, फॉर एग्जांपल ये पेन है, यहाँ से छोड़ेंगे कहाँ गिरेगा? नीचे गिर जाएगा. ठीक है जी. तो अगर एक मास एम है और उसको हमने फ्री फॉल दे दिया फ्रॉम रेस्ट, ये रेस्ट पे है, इसको हमने गिरा दिया, छोड़ दिया है, फ्री फॉल होगी. फ्री फॉल होगी. फ्री फॉल क्या होती है? फॉलिंग अंडर ग्रेविटी. फॉलिंग अगर अंडर ग्रेविटी होती है तो फोर्स क्या हो उसके ऊपर लग रही है? फोर्स इज मास इनटू ग्रेविटी. जितना भी इसका मास है उसको ग्रेविटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, उसका वेट आ जाएगा, सिर्फ यही फोर्सेस पे लग रही है और कोई नहीं. यानी कि यहाँ पे हमारा मास है, ये मास m है, इसको मैंने नीचे गिरा दिया, ये डायरेक्टली नीचे जा रहा है स्ट्रेट, और ये जा कैसे रहा है? अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ग्रेविटी जा रहा है. जब ये अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ग्रेविटी जा रहा है तो इसके ऊपर फोर्स कौन सी आ रही है? मास इनटू ग्रेविटी, विच इज वेट, और वेट एज ए फोर्स इस पे एक्ट कर रहा है. अच्छा जी, अब जो जी है वो जमीन के लिए तो कांस्टेंट होता है, अर्थ के लिए आप पढ़ चुके हैं 9 point something होता है, तो वो हम वही जी लेंगे. जी को हम ट्रीट करेंगे एज ए कांस्टेंट. अब हम एक्स को कोऑर्डिनेट लेते हैं. एक्स एक कोऑर्डिनेट है इस मास का जो फ्रीली फॉल कर रहा है. फ्रीली फॉल कैसे कर रहा है?
इन जाहिर है वो रियल लाइन के अलोंग ही, एक लाइन के अलोंग फॉल कर रहा है, उस लाइन पे जो भी इस मैथ्स के कोऑर्डिनेट्स हैं उसको हम एक्स ले लेते हैं, ठीक है। अब स्टार्ट कर रहे हैं एक्स इक्वल टू जीरो से, हमने अज्यूम किया ये एक्स इक्वल टू जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, जब स्टार्ट कर रहे हैं और नीचे गिर रहे हैं, काइनेटिक एनर्जी इसकी क्या होगी? अगर एक्स है तो काइनेटिक एनर्जी में वी इंक्लूड होता है, मास का जो कोऑर्डिनेट है, जो हमारे पास इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है, इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट हमारे पास जो इस वक्त है वो है एक्स, ठीक है। एक्स के लिहाज से वेलोसिटी क्या होगी इसकी? वेलोसिटी आपकी होगी एक्स डॉट, दिस इज योर वेलोसिटी, ठीक है। अब वेलोसिटी वेक्टर क्योंकि एक ही डायरेक्शन है, जमीन की तरफ है, तो वेलोसिटी वेक्टर का एक ही कोऑर्डिनेट होगा आपके, क्योंकि एक ही डायरेक्शन है जमीन की तरफ, वेलोसिटी वेक्टर का एक ही कोऑर्डिनेट है एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स डॉट, ठीक है जी। अब काइनेटिक एनर्जी इसकी क्या है? हाफ एम वी स्क्वायर। पोटेंशियल क्या होगा? पोटेंशियल क्या होगा? एम जी जो नीचे की तरफ यूं आ रहा है मास, मास अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ग्रेविटी अलोंग एक्स, एम जी एक्स विद नेगेटिव साइन, दिस इज योर पोटेंशियल। व्हाई? बिकॉज व्हाट फोर्स इज एक्टिंग ऑन इट? द फोर्स एक्टिंग ऑन इट इज एफ इक्वल टू एम जी। व्हाट इज एफ इन टर्म्स ऑफ द पोटेंशियल वेक्टर? एफ इज माइनस पार्शियल वी बाय पार्शियल एक्स विच इज इक्वल टू एम जी। व्हेन आई वुड इंटीग्रेट इट I would have partial v by partial x equal to minus mg and integration with respect to x is applied, then v would be minus mg x plus c. C is taken to be zero for the most physical situations. All right. Now v is minus mg x. Hence, what would be the Lagrangian? It is t minus v. What is t? It is half m x dot square. And what is v? It is minus mg x. And after I put them into this equation, I would have my L as half m x dot square plus m g x. And thus, what would be my Lagrange equation? What would be my Lagrange equation? This is partial L by partial x minus d by dt of partial L by partial x dot. What would be partial L by partial x in this situation? Partial L by partial x is made to be m g. And partial L by partial x dot is made to be m x dot. When I put all those two quantities into this equation, I would have this equation as 0 equal to m g minus time derivative of m x dot. And since m is independent of time, in this real world, we have not written anywhere that this mass is dependent on time. I have taken it as per physical situations in this real world as m independent of time. So I am having it as mg m minus m d by dt of x dot or mg minus mx double dot, which can be rewritten as x double dot equal to g, yielding the same result as earlier. And what was the result? You had in the previous lecture f equal to m x double dot. What this f is in this case? Your f is, your force is mg, which is m x double dot. And from here, from the Lagrangian equation, what we have found? We have found that this acceleration is the gravity. This acceleration is equal to the gravity in the case of free fall. The acceleration is equal to gravity. And from where we have derived? We have derived it from with the help of the Lagrange equation. In the previous case, with the help of Euler-Lagrange equation. And in the most past, Newton has derived it that F equal to ma, and if this force is the gravitational force under the gravitational potential, if this force is acting, then the acceleration is equal to the gravity of the earth, which is g. Now let's come to the other example.
अब हमारी जो एग्जांपल आती है वो है पेंडुलम ऑन ए मूवेबल सपोर्ट. एक पेंडुलम है, एक बॉब है और एक सपोर्ट है जो मूवेबल है. एक मैस है कैपिटल एम, एक बॉब है स्मॉल एम. बॉब और मैस के दरमियान एक मासलेस स्ट्रिंग है लेंथ एल की. अब हम कंसिडर कर रहे हैं, कंसिडर है पेंडुलम ऑफ मैस एम एंड लेंथ स्मॉल एल विच इज अटैच टू ए सपोर्ट विद मैस कैपिटल एम विच कैन मूव अलोंग ए लाइन इन द एक्स डायरेक्शन. हमने कंसिडर किया एक पेंडुलम स्मॉल मास स्मॉल एम के मैस का, यानी कि हमारे पास एक बॉब है उसका मास स्मॉल एम है और वो अटैच है एक मैस से, सपोर्ट से, जिसका मैस कैपिटल एम है और ये एक लाइन पे मूव कर रहा है. जो सपोर्ट है वो हम कहते हैं कि ये हमारे एक्स एक्सिस पे मूव करती है. सपोर्ट हमारी एक्स एक्सिस पे मूव करती है, ये हमारा वाई एक्सिस है और ये एक बड़ा एम जो है ये मैस ऑफ द सपोर्ट है. सपोर्ट एक्स एक्सिस के अलोंग मूव कर रही है और इस मैस के साथ लेंथ एल की एक मैसलेस स्ट्रिंग है और इस स्ट्रिंग के ऊपर ये बॉब लटका हुआ है. बॉब का मास स्मॉल एम है और ये जो एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ ये थीटा है. अब इसकी वेलोसिटी क्या होगी? हम कहते हैं कि एक्स कोऑर्डिनेट है अलोंग द लाइन ऑफ सपोर्ट और हम कहते हैं कि पेंडुलम की पोजीशन वर्टिकल से थीटा एंगल बनाती है, यानी वाई एक्सिस से थीटा एंगल बना रही है. अब काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? काइनेटिक एनर्जी हमारी होती है हाफ एम वी स्क्वायर. अब टोटल काइनेटिक एनर्जी ऑफ द सिस्टम वो किसके बराबर होगी? इस सपोर्ट की काइनेटिक एनर्जी प्लस इस बॉब की काइनेटिक एनर्जी. सपोर्ट की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? सपोर्ट क्योंकि एक्स एक्सिस के अलोंग ही मूव कर रही है और एक्स एक्सिस के अलावा कहीं और मूव नहीं कर सकती, तो इसके पोजीशन कोऑर्डिनेट क्या होगा? एक्स, ठीक है. और काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी कंपोनेंट अलोंग द एक्स एक्सिस होगा, यानी कि एक्स डॉट होगा. तो यहां से आपको काइनेटिक एनर्जी क्या मिलेगी? हाफ एम वी स्क्वायर और वी के बजाय एक्स डॉट का स्क्वायर. अब हम आ जाते हैं इस बॉब की तरफ. बॉब भी तो मूव कर रहा है, उसकी भी काइनेटिक एनर्जी होगी, ठीक है. अब बॉब की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? अब बॉब की जो मोशन है वो टू डायमेंशन में है, तो काइनेटिक एनर्जी के भी दो कंपोनेंट्स होंगे, यानी काइनेटिक एनर्जी सॉरी इन दो कंपोनेंट से मिलके बनेगी. एक वाई कंपोनेंट है इस बॉब का और एक एक्स कंपोनेंट है. वाई कंपोनेंट की मैयर लेंगे. हम कहते हैं ये जो एंगल बना रहा है वर्टिकल से वो थीटा है. जब ये एंगल थीटा बना रहा है तो इस कंपोनेंट की क्या होगी मैयरमेंट? इसकी होगी जी एल कॉस थीटा. याद करें राइट एंगल ट्राइंगल का रूल. ये राइट एंगल है, ये एंगल थीटा है ये वाला, और ये जो एल के साथ वर्टिकल के साथ एल बना रहा है और जो इसकी बेस है, बेस कहाँ पे होती है? जहाँ थीटा अटैच होता है. बेस और परपेंडिकुलर के दरमियान थीटा एंगल होता है. बेस इसकी एल कॉस थीटा है और ये वाला जो हिस्सा है परपेंडिकुलर इस ट्राइंगल का वो एल साइन थीटा होगा, वेयर एल इज कॉन्स्टेंट. अब आप याद रखें कॉन्स्टेंट कौन कौन से हैं. एल कॉन्स्टेंट है, कैपिटल एम कॉन्स्टेंट है, स्मॉल एम कॉन्स्टेंट है, थीटा वेरिएबल है. वो इसलिए कि बॉब यू यू मूव कर रहा है, जो जो बॉब चेंज होगा थीटा चेंज होगा. अच्छा जी, अब इतना हिस्सा जो है यहां से यहां तक का डिस्टेंस वो एल साइन थीटा है और ये जो डिस्टेंस है ये एक्स है. तो टोटल पोजिशन ऑफ द बॉब हमारे पास क्या बनी? पोजिशन ऑफ द बॉब अगर मैं कहती हूँ पॉइंट पी है, दिस इज पॉइंट पी, देन द पोजिशन ऑफ द बॉब इज एक्स प्लस एल साइन थीटा और एल कॉस थीटा. अगर मैं पोजिशन के लिहाज से वेलोसिटी वेक्टर लेती हूँ तो मेरे पास क्या होगा? एक्स डॉट प्लस एल कॉस थीटा थीटा डॉट और यहाँ से आएगा माइनस एल साइन थीटा थीटा डॉट. ये मेरे पास वेलोसिटी वेक्टर के कंपोनेंट्स आ गए. ये मेरा वेलोसिटी वेक्टर है इस बॉब का. जब ये वेलोसिटी वेक्टर है तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ द बॉब क्या होगी? काइनेटिक एनर्जी हमारी होगी हाफ एम वी स्क्वायर और हाफ एम एक्स डॉट प्लस एल कॉस थीटा थीटा डॉट का स्क्वायर प्लस एल साइन थीटा थीटा डॉट का स्क्वायर, क्योंकि माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाता है और यहाँ पे ब्रैकेट खत्म हो जाएगी. अगर आप इसको निकालो और सॉल्व करो तो आपके पास टोटल काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी. तो यहां से इस मैस की काइनेटिक एनर्जी हाफ कैपिटल एम एक्स डॉट स्क्वायर आ गया, यहां से बॉब की काइनेटिक एनर्जी आ गई. टोटल सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी, दिस काइनेटिक एनर्जी नंबर वन
प्लस काइनेटिक एनर्जी नंबर टू होगी, काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मास प्लस काइनेटिक एनर्जी ऑफ द बॉन्ड, और स्ट्रिंग तो है ही मासलेस. सो द काइनेटिक एनर्जी कैन बी शोन टू बी हाफ एम एक्स डॉट स्क्वायर प्लस हाफ स्मॉल एम एक्स डॉट स्क्वायर ऑफ द पेंडुलम प्लस वाई डॉट स्क्वायर ऑफ द पेंडुलम. सो टी इज हाफ एम एक्स डॉट स्क्वायर प्लस हाफ एम एक्स डॉट प्लस एल थीटा डॉट कॉस थीटा स्क्वायर प्लस एल थीटा डॉट साइन थीटा होल स्क्वायर. ये आपके पास काइनेटिक एनर्जी आएगी. पोटेंशियल एनर्जी इसकी क्या आएगी? पोटेंशियल एनर्जी आपकी आएगी एम जी वाई परपेंडिकुलर. वाई के ऊपर पेंडुलम का क्या है? एल कॉस थीटा. y कॉम्पोनेंट पेंडुलम का क्या है? एल कॉस थीटा है. ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी आपकी आएगी एम जी वाई, और y आप देखो क्योंकि नीचे की तरफ है, डायरेक्शन ऑपोजिट है, इसलिए माइनस एम जी एल कॉस थीटा आ गई आपकी पोटेंशियल एनर्जी. अब इसके अलावा मास जो है वो तो अपनी जगह से उठ बैठ नहीं रहा, पोटेंशियल एनर्जी उसकी तो नहीं आएगी. बॉ भी मूव कर रहा, बॉ भी पोजीशन चेंज कर रहा, मास की तो पोजीशन अपनी जगह पे है, एक्स इक्वल टू जीरो पे, सॉरी वाई इक्वल टू जीरो पे है, तो वो उसके अंदर चेंज नहीं आ रही, उसकी पोजीशन नहीं चेंज हो रही है. तो पोटेंशियल एनर्जी भी आपके पास आ गई, पोटेंशियल एनर्जी ड्यू टू द मोशन ऑफ द बॉब आएगी. और काइनेटिक एनर्जी क्योंकि मास मूवेबल है, दो इट इज ऑन द सेम पोजिशन ऑन वाई इक्वल टू जीरो, बट इट इज नॉट मूविंग अप एंड डाउन, बट द बॉब इज मूविंग अप एंड डाउन. So Bob is having the potential energy, Bob is having the kinetic energy also, but the mass is not changing the height, that's why the mass is not having any potential energy. Otherwise hamari potential energy bhi mass ki potential energy plus Bob ki potential energy hoti. Ab jo Lagrangian hai wo kya banega? That is T minus V. Aur Lagrangian aapka hoga half m x dot square plus half m x plus l theta cos theta square प्लस एल थीटा डॉट साइन थीटा होल स्क्वायर प्लस एम जी एल कॉस थीटा. ये पोटेंशियल से आया. ठीक है जी, ये आपका बन गया लैग्रांजियन. लैग्रांजियन तो हमारा बन गया, बड़ा खूबसूरत सा बना, काइनेटिक एनर्जी माइनस पोटेंशियल एनर्जी. अब हम थोड़ा सा हैमिल्टोनियन के बारे में भी यहाँ पे ही डिस्कस कर लेते हैं कि हमारा अगर लैग्रांजियन ये है तो हैमिल्टोनियन क्या होगा. हैमिल्टोनियन आपका होता है टी प्लस वी, यानी आप सेम टी और वी फाइंड आउट करके वहां से चाहें तो लैग्रांजियन निकाल सकते हैं, डेट इज टी माइनस वी, और चाहें तो हैमिल्टोनियन निकाल सकते हैं, डेट इज टी प्लस वी. लैग्रांजियन से आपके पास लैग्रांज इक्वेशन आ जाएंगी, हैमिल्टोनियन से आपके पास हैमिल्टोनियन इक्वेशन आ जाएंगी. तो अगर मैं टी प्लस वी कर लूँ तो मेरे पास आएगा हाफ एम एक्स डॉट स्क्वायर प्लस हाफ एम एक्स डॉट प्लस एल थीटा डॉट कॉस थीटा का स्क्वायर प्लस एल थीटा डॉट साइन थीटा का स्क्वायर माइनस एम जी एल कॉस थीटा. और हैमिल्टोनियन हमें क्या देगा? हैमिल्टोनियन एक तो हमें कोऑर्डिनेट्स देता है और दूसरा हमें मोमेंटा देता है. अब हम आ जाते हैं आगे फिर लैग्रांजियन की तरफ कि लैग्रांजियन आपको मिल गया. जब आप डिफ्रेंसिएशन करोगे इस सारे की सपोर्ट कोऑर्डिनेट एक्स की, ठीक है, आपको डिफ्रेंसिएशन आपको एक्स कोऑर्डिनेट देती है. अब डिफ्रेंसिएशन लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? डी बाई डी टी ऑफ एम प्लस स्मॉल एम एक्स डॉट प्लस एम एल थीटा डॉट कॉस थीटा. सो ये क्या बना? अब हम सिर्फ एक्स कॉम्पोनेंट्स ले रहे हैं और उसकी डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, उससे हमारे पास बन गया कैपिटल एम प्लस स्मॉल एम एक्स डबल डॉट प्लस. क्यों? इसलिए कि एक्स के ऊपर ये डिफरेंशिएशन अप्लाई होगी, मासेस तो हैं कांस्टेंट, प्लस एम एल. अब ये थीटा डॉट के ऊपर डिफरेंशिएशन अप्लाई होगी और कॉस थीटा के ऊपर डिफरेंशिएशन अप्लाई होगी जो चेंज हो रहे हैं. एम एल थीटा डबल डॉट कॉस थीटा माइनस एम एल थीटा डॉट कॉस का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा इंटू थीटा डॉट. तो ये बन गया m प्लस स्मॉल m x डबल डॉट प्लस स्मॉल m l थीटा डबल डॉट cos थीटा माइनस स्मॉल m l थीटा डॉट स्क्वायर sin थीटा इक्वल टू जीरो. और ये हमें बताते हैं कि जी कांस्टेंट ऑफ मोशन एग्जिस्ट कर रहा है. ठीक है, अब यही चीज हम वेरिएबल y के लिए लेते हैं. अब y के लिहाज से जब हम
देखेंगे कि जी टोटल y कंपोनेंट ऑफ ऑल दिस क्या बन रहा है, तो वो हमारे पास आएगा डेरिवेटिव ऑफ m x डॉट l cos थीटा प्लस l स्क्वायर थीटा डॉट प्लस m l x डॉट थीटा डॉट प्लस g sin थीटा इक्वल टू जीरो। और ये सारी इक्वेशंस यूज करके जब हम लग्रांज इक्वेशन निकालेंगे तो आपके पास आएगा थीटा डबल डॉट प्लस एक्स डबल डॉट ओवर एल कॉस थीटा प्लस जी ओवर एल साइन थीटा इक्वल टू जीरो। और ये सारी आप परफॉर्मेंस खुद करके देखिएगा और फिर देखिएगा ये इक्वेशन आती है कि नहीं आती। अच्छा जी, अब ये जो इक्वेशंस हैं ये कॉम्प्लिकेटेड लगती हैं, लेकिन यहाँ से पढ़ के ही आपको सुना देती हूँ और उसके बाद फिर इसको डिस्कस करते हैं कि दीज इक्वेशंस में लुक क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड बट फाइंडिंग देम विद न्यूटन्स लॉ वुड हैव रिक्वायर्ड केयरफुली आइडेंटिफाइंग ऑल फोर्सेस व्हिच वुड हैव बीन मच हार्डर एंड मोर प्रोन टू एरर्स। ठीक है, अगर आप ये सारा कुछ न्यूटन्स लॉ से करते हैं तो बहुत मुश्किल सा काम बन जाता है, बहुत हार्ड है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर एरर्स आ सकते हैं। लेकिन ये है कि अगर आप लिमिटिंग केसेस लेंगे, फॉर एग्जाम्पल अगर आप कहते हैं जी एक्सेलरेशन जीरो हो जाए विद रिस्पेक्ट टू एक्स एक्सिस, तो उसके उसके साथ आपके लिए क्या होगा कि आपके पास मोशन ऑफ द पेंडुलम आ जाएगी जो कि एट रेस्ट होगी। अगर आप थीटा डबल डॉट इक्वल टू जीरो लेंगे, इट गोज टू जीरो लेंगे, तो आपके पास पेंडुलम अगर एक कॉन्स्टेंट एक्सेलरेटिंग सिस्टम में है पेंडुलम वो आ जाएगा। यानी अगर अगर आप लेते हैं एक्स डबल डॉट गोज टू जीरो यानी एक्सेलरेशन ऑफ द मास गोज टू जीरो, तो इसके आपके पास क्या आएगा, इक्वेशन ऑफ मोशन ऑफ पेंडुलम आ जाएंगी। अगर आप थीटा डबल डॉट गोज टू जीरो लेते हो तो पेंडुलम होगा जो जिसकी एक्सेलरेशन जो है वो कॉन्स्टेंट होगी। फर्दर मोर इट इज ट्रिवियल टू ऑब्टेन द रिजल्ट्स न्यूमेरिकली गिवन सुटेबल स्टार्टिंग कंडीशंस एंड चूजन द टाइम स्टेप बस स्टेपिंग थ्रू द रिजल्ट्स आइटरेटिवली। ये भी हो सकता है कि आप न्यूमेरिकली रिजल्ट लें जिसके अंदर आपको इनिशियल कंडीशंस भी लगानी पड़ेंगी, टाइम भी आपको चेक करना पड़ेगा, लेकिन ये कि न्यूमेरिकल का काम जरा आगे ही आता है अगर आप रखते हो ऑप्शनल में न्यूमेरिकल पार्ट इसका मैथमेटिक्स का, तो फिर उसके अंदर बल्कि आपने न्यूमेरिकल एनालिसिस पढ़ा तो होगा या पढ़े होंगे, तो उसके अंदर आप देखो कि इनिशियल कंडीशन भी होती है, फिर आपको कोई ना कोई इनिशियल कंडीशन भी देनी पड़ेगी और आपको स्टेप वाइज उसको करना पड़ेगा, तो आइट्रेशंस करके तो उसके बाद फिर आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अब आ जाते हैं हम पेंडुलम की तरफ। द आइडियल प्लेनर पेंडुलम, पेंडुलम क्या होता है, मैस एम होता है, कॉन्स्टेंट ग्रेविटेशनल फील्ड में है। हम कहते हैं कि वो एक रिजिड मासलेस रॉड ऑफ लेंथ एल से जुड़ा हुआ, एक रॉड है उसकी लेंथ है कैपिटल एल और एक पेंडुलम है उसका मास है m और वो इस रॉड से जुड़ा हुआ है और रॉड हम कहते हैं एक फिक्स पॉइंट के ऊपर है, पॉइंट पे फिक्स हुई हुई है और उसका किनोनिकल मोमेंटम क्या होगा, मोमेंटम क्या होता है, mv मास इनटू वेलोसिटी। अब इस पेंडुलम का मोमेंटम क्या होगा, अब ये देखो कि पेंडुलम को अगर हम एक्सप्रेस करें तो इसकी वेलोसिटी को हम इन टर्म्स ऑफ, क्योंकि पेंडुलम ये राउंडिंग मोशन में है ना, इसकी सर्कुलर मोशन है, तो हम इसके कंपोनेंट्स को आर थीटा के तौर पे अगर एक्सप्रेस करें तो ज़्यादा इजी हमारे पास हो जाएगा। जब आर थीटा के तौर पे एक्सप्रेस करेंगे तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी, अब याद करो कि आर थीटा में वेलोसिटी क्या होती थी किसी भी चीज़ की, आर डॉट और आर थीटा डॉट यही होती थी ना, तो इसका एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, ये इसकी वेलोसिटी होती थी, एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, एंगुलर मोमेंटम आपका अगर आप वहां से ही निकालो वेलोसिटी से स्क्वायर करके और सारा कुछ करके, अब यहाँ पे आर डॉट क्या होगा, आर डॉट तो जीरो होगा, आर थीटा की बजाय आपके पास एल थीटा डॉट हो जाएगा, सॉरी आर स्क्वायर थीटा डॉट, एल स्क्वायर थीटा डॉट हो जाएगा, ये आपका वेलोसिटी कॉम्पोनेंट निकल आया, ये वेलोसिटी का सॉरी रेडियल कॉम्पोनेंट है और ये एंगुलर कॉम्पोनेंट है, तो अब क्योंकि रेडियल कॉम्पोनेंट जीरो हो गया तो आपका मोमेंटम जो है वो सिर्फ एंगुलर कंपोनेंट पे डिपेंडेंट होगा और मोमेंटम आपका होगा एम वी एम एल स्क्वायर थीटा डॉट। पोटेंशियल एनर्जी कैसी होगी, वो जाहिर है इसके वाई कंपोनेंट पे डिपेंडेंट होगी, ये इसका वाई कंपोनेंट है, एम जी इंटू एल कॉस थीटा विद नेगेटिव साइन
एंड थीटा इज द एंगल फ्रॉम द वर्टिकल. अब हम हैमिल्टोनियन पे आ जाते हैं. आप चाहें तो लेग्रांज के लिहाज से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं, चाहें तो हैमिल्टोनियन के लिहाज से भी सॉल्व कर सकते हैं. हैमिल्टोनियन क्या होगा? हैमिल्टोनियन आपका होता है हाफ एम वी स्क्वायर. और पी और वी के दरमियान आपको पता है पोटेंशियल एनर्जी और वी के दरमियान एक रिलेशनशिप है. पोटेंशियल एनर्जी आपकी एम वी होती है, तो वी आपका होता है पी ओवर एम. ठीक है, तो वी आपका है एल स्क्वायर थीटा डॉट. एल स्क्वायर थीटा डॉट इज पी ओवर एम. तो अगर आप उसको इन टर्म्स ऑफ पी लिखना चाहो तो लिख सकते हो. तो बहरहाल वो करके तो आपके पास हैमिल्टोनियन आएगा 1 बाय 2 एम एल स्क्वायर पी स्क्वायर माइनस एम जी एल कॉस थीटा. अब इक्वेशन ऑफ द पेंडुलम क्या आएंगी? इक्वेशन ऑफ द पेंडुलम आपके पास आएंगी थीटा डॉट इक्वल टू पी ओवर एम एल स्क्वायर और पी डॉट इक्वल्स टू माइनस एम जी एल साइन थीटा. ये आपके पास रिजल्टिंग इक्वेशन आएंगी इस हैमिल्टोनियन से. अच्छा जी, वाइल दीज इक्वेशंस आर सिंपल देयर एक्सप्लिसिट सॉल्यूशन रिक्वायर्स एलिप्टिक फंक्शन. अगर आप इक्वेशंस तो आपके पास सिंपल ही आ गए, लेकिन जब आप सॉल्व करोगे इन इक्वेशन को, लगती तो बहुत सिंपल है लेकिन इनका जो सॉल्यूशन है उसमें एलिप्टिक फंक्शंस होंगे. हाउएवर द ट्रैजेक्टरीज ऑफ द पेंडुलम आर इजी टू विजुलाइज सिंस द एनर्जी इज कंजर्वड. एनर्जी क्योंकि कंजर्व है, हैमिल्टोनियन जो है वो एक कांस्टेंट के बराबर है, तो ट्रैजेक्टरीज ऑफ द पेंडुलम जो है उनको विजुलाइज करना बहुत ईजी है. व्हेन द एनर्जी इज बिलो एम जी एल द एंगल कैन नॉट एक्सीड पाई. आप जब एनर्जी को करोगे कि ये एम जी एल से कम है, तो इसका मतलब ये वहां से आप थीटा निकालोगे तो थीटा आपका एटमोस्ट पाई निकलेगा, पाई से ज्यादा नहीं हो सकता. और अगर एनर्जी बिलो एम जी एल है और थीटा पाई से कम है, तो इसका मतलब क्या है कि पेंडुलम ऑसिलेट करता है, थोड़ा थोड़ा मूव कर रहा है. क्योंकि एनर्जी कंजर्व है तो ऑर्बिट जो है वो पीरियोडिक होगा. ठीक है, एनर्जी आप उससे ज्यादा नहीं दे रहे, एक फिक्स एनर्जी आपने रखी हुई है, तो जाहिर है ऑर्बिट उसका पीरियोडिक होगा, पीरियड्स होंगे उसमें. और ये जो आप देख रहे हो ये सारा फेस स्पेस उसी का है पेंडुलम का, कि पेंडुलम अगर एनर्जी लार्जर देन एम जी एल हो तो पेंडुलम रोटेट करेगा. ठीक है, ऐसे ऐसे घूमना शुरू हो जाएगा, रोटेट भी करेगा और मूव भी करेगा. और ये जो सारे आप देख रहे हो ये फिक्स्ड एनर्जी के लिए है, कि जी यहाँ पे 0.5 है और यहाँ पे 0.75 है, यहाँ पे थीटा बाय 2 पाई है. तो पेंडुलम आपका एक तो ये ऐसे ऑसिलेट करेगा, दूसरा ये कि अगर एनर्जी ज्यादा हो जाएगी तो साथ में यूं रोटेट करना शुरू कर देगा. और एंगल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता विद रिस्पेक्ट टू टाइम उसका ग्रो करेगा. अगर एंगुलर मोमेंटम पॉजिटिव है या नेगेटिव है, या तो वो फिर थीटा जो है थीटा के लिहाज से रोटेशन एंगल जो है वो या तो ज्यादा होगा या कम होगा. ठीक है, इट डिपेंड्स कि आपका थीटा कैसा जा रहा है, आपकी एनर्जी कैसी जा रही है. एनर्जी ज्यादा होगी रोटेशन पॉजिटिवली होगी, एनर्जी कम होगी रोटेशन कम होती जाएगी. उसके बाद हम आ जाते हैं स्प्रिंग पे. अ हार्मोनिक स्प्रिंग, एक आपके पास स्प्रिंग है और उसके साथ मैस लटका हुआ है. ठीक है, मैस हम कहते हैं एम है और स्प्रिंग है, और स्प्रिंग के साथ ये स्प्रिंग जो है वो एक साइड पे अटैच है, और मैस का और स्प्रिंग का जो डिस्टेंस है उसको हम लेते हैं कि ये एक्स डिस्टेंस है. अलोंग एक्स एक्सिस मैस जो है वो मूव कर रहा है, और हम कहते हैं कि स्प्रिंग का जो फोर्स कोएफिशिएंट है वो के है. के इज कोएफिशिएंट ऑफ फोर्स, स्प्रिंग कांस्टेंट है, और एक्स जो है वो लेंथ ऑफ स्प्रिंग है, नेचुरल लेंथ है, और एक मैस है, पार्टिकल है मैस एम का जो इस हार्मोनिक स्प्रिंग के साथ अटैच है, और उसकी नेचुरल लेंथ जो है वो एल है. और ये जो हार्मोनिक स्प्रिंग है ये यहाँ ओरिजिन से फिक्स सपोर्ट के ऊपर अटैच है, और हम कहते हैं कि वो मूव कर सकता है. तो उसका हैमिल्टोनियन किस तरह का होगा? हैमिल्टोनियन फिर वहाँ हाफ एम वी स्क्वायर प्लस, यानी कि टी माइनस टी प्लस वी होगा. अब टोटल लेंथ कहाँ तक ये स्प्रिंग मूव कर सकता है? हम कहते हैं ये स्प्रिंग मूव कर सकता है यहाँ तक, ये टोटल लेंथ जो है यहाँ से लेके यहाँ तक, डेट इज कैपिटल एल, एल तक मूव कर सकता है. और ये इसका एक कोऑर्डिनेट है, लेट अस से ये क्यू है. तो इसके अंदर चेंज क्या होगी? एच जो आपका हैमिल्टोनियन है क्यू और पी पे डिपेंडेंट है, पी आपका रिस्पेक्टिव मोमेंटा है, क्यू आपका कोऑर्डिनेट है, तो
एच जो है कहां तक चेंज ला सकता है? अप 12. एक मिनट मुझे जरा यहां से देखने दें. नेचुरल लेंथ उसकी है एल, पार्टिकल है मास एम का, स्प्रिंग का फोर्स कांस्टेंट उसने कहा के है, एक्स इसकी लेंथ है रिलेटिव टू अनस्ट्रेस्ड नेचुरल लेंथ, और हम कहते हैं कि ये जो लेंथ है ये एल है, लेंथ ऑफ द स्प्रिंग, और हम कहते हैं कि एक्स की बजाय क्यू जो है वो इसका जनरलाइज्ड कोऑर्डिनेट है. एच आपके पास क्या आ गया? एच डिपेंड है, डिपेंड कर रहा है क्यू और पी पे, विच इज हाफ एम पी स्क्वायर प्लस के बाय टू क्यू माइनस एल का स्क्वायर. स्प्रिंग कॉन्स्टेंट का याद करें ना कि क्या था इसकी पोटेंशियल, क्या था पोटेंशियल एनर्जी इसकी थी माइनस के ओवर टू एक्स स्क्वायर, ये स्प्रिंग के लिए थी, वेयर एक्स इज द लेंथ ऑफ द स्प्रिंग. तो अब लेंथ ऑफ द स्प्रिंग क्यू माइनस एल है, ठीक है, उसके लिहाज से आप देखें ये आपके पास सॉरी प्लस के बाय टू थी, नेगेटिव तो दूसरी तरफ होता है ना, प्लस के बाय टू है, और ये आपके पास पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग है. काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? वो होगी हाफ एम वी स्क्वायर, और वी के बजाय आपके पास पी ओवर एम आ जाता है, और इस तरह आपके पास आ जाएगा वन ओवर टू एम पी स्क्वायर. अच्छा जी, यहां से इक्वेशन ऑफ मोशन निकालेंगे. q इक्वल टू पी ओवर एम आ गया, पी डॉट इक्वल टू माइनस के क्यू माइनस एल आ गया. इफ द स्प्रिंग इज हैंगिंग वर्टिकली इन अ कॉन्स्टेंट ग्रेविटेशनल फील्ड देन द न्यू इक्वेशंस आर ऑब्टेन्ड बाय सिंपली एडिंग द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एम जी क्यू टू एच. अगर ग्रेविटेशनल फील्ड भी है उसका भी इफेक्ट हो रहा है, तो नई जो इक्वेशंस हैं उसके अंदर एम जी क्यू आप एच के अंदर ऐड करेंगे, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी भी ऐड करेंगे. एक तो पोटेंशियल ड्यू टू द मोशन ऑफ द स्प्रिंग है, यू यू मूव कर रहे हैं, अच्छा जी, तो एक साथ में ग्रेविटेशनल पोटेंशियल भी ऐड हो जाएगा. अ सेट ऑफ पॉइंट मासेस दैट आर कपल्ड बाय स्प्रिंग. अब हम दो मासेस की तरफ आ जाएंगे कि अगर एक सेट है पॉइंट मासेस के जो कि स्प्रिंग से कपल हुए हैं, स्प्रिंग से अटैच हैं, उनकी पोटेंशियल एनर्जी सम ऑफ पोटेंशियल एनर्जीज ऑफ ईच स्प्रिंग इन द सिस्टम होगी. फॉर एग्जाम्पल सपोज करें अगर दो मैसेज हैं जो कि तीन स्प्रिंग से जुड़े हुए हैं एज शोन इन द फिगर. ये आप देखें, ये एक स्प्रिंग, ये एक पॉइंट है ए, इससे स्प्रिंग जुड़ा हुआ है, ये वाला स्प्रिंग पॉइंट बी से जुड़ा हुआ है, ये पहला स्प्रिंग मैस एम से जुड़ा हुआ है, दूसरा मैस एम वन और एम टू के दरमियान है, और तीसरा एम टू को पॉइंट बी से मिला रहा है, दूसरी दीवार से मिला रहा है. हम कहते हैं कि ये डिस्टेंस एम वन का क्यू वन है और M2 का डिस्टेंस Q2 है, और ये टोटल लेंथ जहां तक ये मूव कर सकते हैं वो कैपिटल L है. हैमिल्टोनियन क्या होगा? हाफ M1 P1 स्क्वायर प्लस हाफ M2, सॉरी यहां पे 1 बाय टू M1 P1 स्क्वायर प्लस 1 बाय टू M2 P2 स्क्वायर आ गया, प्लस K1 ओवर 2 Q1 स्क्वायर प्लस K2 ओवर 2 Q2 माइनस Q1 स्क्वायर प्लस K2 K3 over 2 L minus Q2 whole square. ये आपने ये kinetic energies ली हैं spring की, ये springs की kinetic energy है पहले spring की, ये आपके दूसरे spring की kinetic energy है, sorry दूसरे mass की, ये पहले mass की kinetic energy है, दूसरे mass की kinetic energy. अब potential energy क्या है? ये पहले mass के left hand side पे जो potential energy है, ये पहले mass के right hand side पे और दूसरे mass के left hand side पे जो potential energy है, और ये दूसरे मास के राइट हैंड साइड पे जो पोटेंशियल एनर्जी है ये वो है. तो ये पोटेंशियल एनर्जीज का एडिशन और काइनेटिक एनर्जीज का एडिशन है जो कि हमें हैमिल्टोनियन दे रहा है. वन एडवांटेज ऑफ द हैमिल्टोनियन फॉर्मुलेशन ऑफ मैकेनिक्स इज दैट द इक्वेशंस फॉर आर्बिट्रेरी कॉम्प्लिकेटेड अरेज ऑफ स्प्रिंग एंड मैसेस कैन बी ऑब्टेन्ड बाय सिंपली फाइंडिंग द एक्सप्रेशन फॉर द टोटल एनर्जी ऑफ द सिस्टम. एडवांटेज क्या है यहाँ पे हैमिल्टोनियन फॉर्मुलेशन का, कि बजाय इसके कि हम बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी अरेज में पहुंचे हैं और जी स्प्रिंग्स और मासेस को उस लिहाज से डिस्कस करें, हम बस हैमिल्टोनियन फॉर्मुलेशन लेते हैं, एक हैमिल्टोनियन बना लेते हैं, टोटल एनर्जी ऑफ द सिस्टम फाइंड आउट कर सकते हैं. ये भी हो सकता है कि आप लैग्रांजियन फॉर्मुलेशन यूज करो और वहां से आप कैनोनिकल मोमेंटा वगैरह यूज करो, लेकिन ये कि डायरेक्टली आप चाहो तो हैमिल्टोनियन फॉर्मुलेशन भी यूज कर सकते हो. उसके बाद एक और प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है एक टॉरस ऑफ मास एम एंड रेडियस ए रोल्स विदाउट स्लिपिंग ऑन ए हॉरिजॉन्टल प्लेन. एक टॉरस है, टॉरस क्या होता है?
टॉरस, आप याद करो, ये ऐसी ऐसी सिखाने की एक चीज होती है, ऐसी ऐसी सी बड़े शौक से खाते हैं बच्चे भी, बड़े शौक से खाते हैं डोनट। बिल्कुल डोनट ज़हन में ले, डोनट जो है उसकी जो फॉर्म होती है दरमियान में सुराख और वो गोल गोल सा होता है, वो टॉरस है। ठीक है, अब टॉरस है और इस टॉरस का मास कैपिटल एम है और इस टॉरस का जो रेडियस है वो ए है और वो मूव कर रहा है विदाउट स्लिपिंग हॉरिजॉन्टल प्लेन पे। ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है आपका, ये एक्स एक्सिस है और ये टॉरस है जो मूव कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। तो टॉरस की जाहिर है एक लीनियर वेलोसिटी होगी, एक एंगुलर वेलोसिटी होगी। क्यों? इसलिए कि टॉरस एक्स एक्सिस के लिहाज से इधर को मूव कर रहा है और जाहिर है इसकी एंगुलर वेलोसिटी भी होगी क्योंकि वो रोल भी कर रहा है। ठीक है, वो रोल भी कर रहा है और वो मूव भी कर रहा है अलोंग एक्स डायरेक्शन। अब अगर वो मूव कर रहा है अलोंग एक्स डायरेक्शन, उसकी लीनियर वेलोसिटी क्या होगी? उसकी लीनियर वेलोसिटी होगी, लीनियर वेलोसिटी ऑफ टॉरस ए फाई डॉट अलोंग एक्स एक्सिस। ठीक है, और एंगुलर वेलोसिटी उसकी क्या होगी? एंगुलर वेलोसिटी उसकी जो होगी वो एंगल के लॉग होगी और वो आप उसकी है फाई डॉट। तो टोटल वेलोसिटी उसकी क्या होगी? लीनियर वेलोसिटी प्लस एंगुलर वेलोसिटी। ठीक है ना, और हमें जो काइनेटिक एनर्जी चाहिए, काइनेटिक एनर्जी उसकी होगी हाफ एम वी स्क्वायर। अब एम की बजाय क्योंकि कैपिटल एम है, कैपिटल एम वी स्क्वायर, और वी स्क्वायर में क्या होगा? कैपिटल एम तो अपनी जगह है, वी स्क्वायर में लीनियर वेलोसिटी का स्क्वायर होगा ए फाई डॉट का स्क्वायर प्लस एंगुलर वेलोसिटी इसकी क्या होगी? याद करो जी, एंगुलर कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी ए इंटू थीटा डॉट की बजाय फाई डॉट। हम कहते हैं जी ये एंगल फाई बना रहा है और फाई एंगल से ये रोटेट कर रहा है, तो ए फाई डॉट का स्क्वायर। ये उसकी जी टोटल काइनेटिक एनर्जी हो गई, विच इज 2m a स्क्वायर फाई डॉट स्क्वायर ओवर 2 और m a स्क्वायर फाई डॉट स्क्वायर। अब एक और चीज आ गई, ये तो टॉरस की हो गई जी काइनेटिक एनर्जी। अब जी हम दूसरा ये कह रहे हैं कि एक पर्ल है मास m का जो टॉरस के अंदर वाली साइड पे स्मूथली मूव कर रहा है। अब पर्ल जो मूव कर रहा है और टॉरस के अंदर मूव कर रहा है, तो पर्ल के लिए हम कौन से लेंगे जी कोऑर्डिनेट्स? अब पर्ल चाहे तो इधर भी मूव कर सकता है, चाहे तो ऊपर वाली साइड पे भी मूव कर सकता है, चाहे तो इधर भी मूव कर सकता है। पर्ल की मर्जी है, पर्ल इस पे इस जगह पे कहीं जहां मर्जी मूव कर सकता है, ये सारी अंदर की सर्फेस उसके लिए, वो अंदर जिधर मर्जी मूव कर सकता है, वो इधर को भी मूव कर सकता है, वो उधर को भी मूव कर सकता है। अगर हम कहते हैं कि पर्ल मूव कर रहा है, स्मूथली मूव कर रहे हैं, तो उसके कंपोनेंट्स ऑफ वेलोसिटी क्या होंगे? एक तो ए थीटा डॉट होगा और दूसरा वेलोसिटी कंपोनेंट ए फाई डॉट होगा। ए थीटा डॉट वो होगा जो विद इन द टॉरस इसके लीनियर मोमेंटम है, और ए फाई डॉट इसका लीनियर मोमेंटम है, ए थीटा डॉट इसका विद इन द, जाहिर है वो, अब ये देखो ना, वो इस रुख को भी मूव कर सकता है, वो इधर भी मूव कर रहा है, इधर को भी जा रहा है और वो यूं भी मूव कर रहा है। ठीक है, उसकी दो मोशन है, एक विद इन दिस टॉरस ऐसे जो ए फाई डॉट के हिसाब से, और एक ओवर हेयर जो ए थीटा डॉट के लिहाज से। अब उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पर्ल वो होगी हाफ स्मॉल एम मास ऑफ द पर्ल ए स्क्वायर, ए उसका सेंटर ऑफ द टॉरस से रेडियस है, थीटा डॉट स्क्वायर प्लस फाइ डॉट स्क्वायर माइनस 2 थीटा डॉट फाइ डॉट इंटू कॉस थीटा। अब ये किसकी काइनेटिक एनर्जी है? काइनेटिक एनर्जी ऑफ द टॉरस, दूसरी है काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पर्ल। टॉरस जो है वो मूव कर रहा है इस तरफ को लीनियर वेलोसिटी के साथ और उसकी कोई ना कोई एंगुलर वेलोसिटी भी है। ठीक है, बीड जो है विद इन द टॉरस है, उसकी मोशन कैसे हो रही है? एक तो इधर को वो टॉरस क्योंकि मूव कर रहा है तो वो भी मूव कर रहा है, दूसरा वो विद इन द टॉरस भी मूव कर रहा है,
वो इधर को भी मूव कर रहा है, वो इधर को भी मूव कर रहा है, वो विद इन द टॉरस भी उछल रहा है, चल रहा है, और उसकी मोशन अलोंग विद द टॉरस भी तो हो रही है, टॉरस घूम रहा है तो बीट उसके साथ ही उधर को मूव कर रहा है, उसके लिहाज से वो दोनों कॉम्पोनेंट्स आ गए. उसके बाद जी आपके टॉरस की यानी ओवरऑल इस डायनेमिकल सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी. आपके इस पूरे डायनेमिकल सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी है जी एम ए स्क्वायर फाइ डॉट स्क्वायर प्लस हाफ एम ए स्क्वायर इंटू थीटा डॉट स्क्वायर प्लस फाइ डॉट स्क्वायर माइनस टू थीटा डॉट फाइ डॉट कॉस थीटा. वाई? बिकॉज दिस काइनेटिक एनर्जी इज द सम ऑफ काइनेटिक एनर्जी ऑफ द टॉरस प्लस काइनेटिक एनर्जी ऑफ द बीट और द पर्ल. पोटेंशियल एनर्जी क्या है? पोटेंशियल एनर्जी भी जाहिर है इन दोनों के हिसाब से ही होगी. टॉरस का हमने कहा है कि जी टॉरस साहब जो हैं वो रोल कर रहे हैं विदाउट स्लिपिंग, स्लिप नहीं हो रहा, रोल कर रहा. पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी? कांस्टेंट होगी, कोई ना कोई कांस्टेंट यहां पे पड़ा, ठीक है, और ऑन द हॉरिजॉन्टल प्लेन है तो टॉरस तो एक ही जगह पे मूव कर रहा है ना, कॉन्स्टेंट इट मे बी इक्वल टू जीरो, ठीक है. बीड अलबत्ता कभी टॉरस में ऊपर जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है, मूव करता जा रहा है, उछलता जा रहा है. बीड की होगी यकीनन पोटेंशियल एनर्जी. सो द पोटेंशियल एनर्जी इज कॉन्स्टेंट माइनस एम जी ए कॉस थीटा, और हम कह सकते हैं कि ये जो कॉन्स्टेंट है ये जीरो है क्योंकि टॉरस तो अपनी जगह से ऊपर नीचे हो ही नहीं रहा, तो माइनस एम जी ए कॉस थीटा. अब लैग्रांज इक्वेशन हम देखें तो विद रिस्पेक्ट टू थीटा पहले हम देखेंगे, फिर विद रिस्पेक्ट टू फाई देखेंगे. टी माइनस वी आपका लैग्रांजियन है, लैग्रांजियन इज टी माइनस वी. जब आप इसमें वैल्यूज पुट करेंगे आपके पास आपका लैग्रांजियन आ जाएगा एम ए स्क्वायर फाइ डॉट स्क्वायर प्लस हाफ एम ए स्क्वायर थीटा डॉट स्क्वायर प्लस फाइ डॉट स्क्वायर माइनस टू थीटा डॉट फाइ डॉट कॉस थीटा माइनस इंटू माइनस प्लस एम जी ए कॉस थीटा. ये आपका लैग्रांजियन आ गया. अब लैग्रांज इक्वेशन आपने फाइंड आउट करनी है, आपको चाहिए क्या? अगर थीटा के हिसाब से करोगे पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा चाहिए होगा, पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा डॉट चाहिए होगा. जब फाई के लिहाज से करोगे पार्शियल एल बाय पार्शियल फाई और पार्शियल एल बाय पार्शियल फाई डॉट चाहिए होगा. तो पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा अगर आप निकालो आपके पास आएगा माइनस एम जी ए साइन थीटा थीटा डॉट, सॉरी थीटा डॉट तो नहीं आएगा, पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा डॉट निकालोगे तो आपके पास आएगा स्मॉल एम ए थीटा डॉट, और यहां से आपके पास आ जाएगा माइनस फाई डॉट कॉस थीटा. और जब आप यहां से लैग्रांज इक्वेशन बनाओगे पहली क्या बनेगी? पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा इक्वल टू डी बाई डी टी ऑफ पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा डॉट. इसमें वैल्यूज पुट करोगे आपके पास आएगी पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा माइनस एम जी ए साइन थीटा, और डेरिवेटिव आप पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा डॉट उसका लोगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम, आपके पास आएगा एम ए थीटा डबल डॉट माइनस फाइ डबल डॉट, एम ए के साथ ही आएगा फाइ डबल डॉट कॉस थीटा, और कॉस का डेरिवेटिव होता है माइनस फाइ डॉट थीटा डॉट साइन थीटा, ये आ जाएगा. और जी टाइम डेरिवेटिव है, ठीक है जी, और यहां से इसका टाइम डेरिवेटिव नहीं आ रहा, पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा सिर्फ यहां से ही आएगा, पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा यहां से भी तो आएगा, ये एक टर्म मैं मिस कर गई हूं, देखा यहां से पार्शियल एल बाय पार्शियल थीटा में ये वाली टर्म भी तो इंक्लूड होगी, प्लस एम ए स्क्वायर यहां पे भी एम ए स्क्वायर आएगा और यहां पे आ जाएगा जी थीटा के हिसाब से थीटा डॉट फाइ डॉट प्लस नहीं बल्कि माइनस आएगा क्योंकि माइनस साइन आएगा ना, और कॉस का डेरिवेटिव साइन थीटा ये आ जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा जी यहाँ पे भी ये टर्म ऐड हो जाएगी एम ए स्क्वायर
थीटा डॉट फाई डॉट साइन थीटा. अच्छा, ये जब हम सॉल्व करेंगे तो ये टर्म और जो आपकी है ये वाली टर्म, ये तो हो जाएंगी कैंसिल आउट. ये दोनों टर्म्स कैंसिल आउट हो गई. एम एम से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये ए एक ए से कैंसिल आउट हो जाएगा. रह क्या जाएगा आपके पास, इधर आपके पास माइनस जी साइन थीटा रह गया, इधर आपके पास ए थीटा डबल डॉट माइनस थीटा फाइव डबल डॉट कॉस थीटा रह गया. आप इसको इधर ले आए तो आपके पास ये पहली लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन आ गई. अब दूसरी लैग्रांज इक्वेशन के लिए हमें क्या चाहिए, हमें जी चाहिए पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव डॉट और पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव. जब आप पार्शियल एल, क्योंकि अब जो दूसरी लैग्रांज इक्वेशन है ज़रा फाइव डॉट के हिसाब से, फाइव के हिसाब से बनेगी. ठीक है, दो वेरिएबल है ना आपके पास, एक थीटा और एक फाइव. पहली इक्वेशन थीटा के हिसाब से आपने बनाएंगे, दूसरी फाइव के हिसाब से बनाओगे. थीटा जो है वो विद इन द टॉरस उसकी मोशन है, फाइव जो है वो टॉरस की मोशन के हिसाब से पर्ल की मोशन है और टॉरस की मोशन है. अच्छा जी, अब पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव डॉट अगर हम निकालो तो यहाँ पे आएगा जी टू एम ए फाइव डॉट और दूसरे से आपके पास आएगा हाफ एम ए स्क्वायर टू फाइव डॉट माइनस टू थीटा डॉट कॉस थीटा. और पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव निकालोगे, लास्ट वाली टर्म में तो फाइव नहीं है ना इंक्लूड, पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव निकालोगे तो आपके पास आएगा जीरो. तो पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव डॉट इक्वल टू जीरो, सॉरी इसका टाइम डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो आएगा. तो आपके पास आएगा जी पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव इज डी बाय डी टी ऑफ पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव डॉट. और यहां से आपके पास आएगा पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव डॉट का अगर आप टाइम डेरिवेटिव लो, टू एम ए फाइव डबल डॉट प्लस एम ए, ये टू एम ए स्क्वायर है, सॉरी यहाँ पे स्क्वायर आएगा, एम ए स्क्वायर फाइव डबल डॉट माइनस एम ए स्क्वायर थीटा डबल डॉट कॉस थीटा और माइनस एम ए स्क्वायर थीटा डॉट, कॉस थीटा का डेरिवेटिव माइनस साइन थीटा, थीटा डॉट इक्वल टू डी पार्शियल एल बाय पार्शियल फाइव जीरो के बराबर. तो यहां से हमारे पास जो टर्म्स आ गई वो इस तरह से हैं, ए स्क्वायर तो सब में कॉमन है तो ए स्क्वायर नॉन जीरो है, ए स्क्वायर को हम निकाल लेते हैं. हमारे पास जो टर्म्स आ गई वो हैं जी टू एम प्लस स्मॉल एम फाइव डबल डॉट माइनस एम टाइम्स थीटा डबल डॉट कॉस थीटा माइनस थीटा डॉट स्क्वायर साइन थीटा इक्वल टू जीरो. या हम लिख सकते हैं टू कैपिटल एम प्लस स्मॉल एम फाइव डबल डॉट इक्वल टू स्मॉल एम थीटा डबल डॉट कॉस थीटा माइनस थीटा डॉट स्क्वायर साइन थीटा. ठीक है जी, तो ये टू डिफरेंशियल इक्वेशंस हैं टू वेरिएबल्स में. अब इनको हम साइमल्टेनियसली चाहें तो सॉल्व कर सकते हैं. अब फाइव डॉट एलिमिनेट करना आसान है और वहां से आपके पास फिर रह क्या जाता है, फाइव डॉट अगर आप एलिमिनेट करो डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपके पास सिंगल डिफरेंशियल इक्वेशन थीटा में रह जाएगी जो होगी टू एम प्लस एम साइन थीटा होल स्क्वायर ए थीटा डबल डॉट प्लस एम ए साइन थीटा कॉस थीटा थीटा डॉट स्क्वायर प्लस टू एम प्लस एम जी साइन थीटा इक्वल टू जीरो. जब आप इसको फर्दर सॉल्व करेंगे आपके पास थीटा एज ए फंक्शन ऑफ टाइम निकल आएगा, थीटा एज ए फंक्शन ऑफ टाइम आ जाएगा. तो यहां से फिर आप जाहिर है थीटा डॉट को भी एज ए फंक्शन ऑफ थीटा निकाल सकते हो इसी इक्वेशन से. जब आप सिंगल टाइम इंटीग्रेट करोगे थीटा आएगा, थीटा डॉट आएगा, जब आप डबल इंटीग्रेशन करोगे थीटा डबल डॉट आ जाएगा, जो थीटा डॉट आएगा वो इन टर्म्स ऑफ थीटा आएगा. तो टोटल एनर्जी यानी कि हैमिल्टोनियन जब आप लोगे तो आपके पास एम ए स्क्वायर फाइव डॉट स्क्वायर प्लस हाफ एम ए स्क्वायर थीटा डॉट स्क्वायर प्लस फाइव डॉट स्क्वायर माइनस टू थीटा डॉट फाइव डॉट कॉस थीटा माइनस एम जी ए कॉस थीटा निकलेगा, जो कि क्योंकि आप थीटा डॉट को एज ए फंक्शन ऑफ थीटा निकाल चुके हो, थीटा एज ए फंक्शन ऑफ टाइम होगा. और इसी तरह जो आपका होगा फाई, फाई को भी आप एलिमिनेट कर सकते हो इसमें से, थीटा डॉट को भी एलिमिनेट कर लोगे
तो बाकी जो रह जाएगा वो है टोटल एनर्जी, ठीक है। अब ये हैमिल्टोनियन है और हैमिल्टोनियन इज ऑलवेज इक्वल टू द टोटल एनर्जी ऑफ द सिस्टम। हेंस द पोटेंशियल एनर्जी इज बीइंग मेजर्ड फ्रॉम द सेंटर ऑफ द सर्कल, ठीक है जी। अब यहाँ पे हमारे पास जो पोटेंशियल एनर्जी है वो हमने फ्रॉम द सेंटर ऑफ द सर्कल मेजर की है, टॉरस के सेंटर से मेजर की है। ऑल्सो इफ वी अज्यूम दैट द इनिशियल कंडीशन इज दैट एट टाइम टी इक्वल टू जीरो द काइनेटिक एनर्जी वॉज जीरो, अगर हम अज्यूम करें कि इनिशियल कंडीशन टाइम टी इक्वल टू जीरो है, काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगी। जब काइनेटिक एनर्जी जीरो होगी और हम दूसरा सपोज करें कि हमारा थीटा जो है वो इक्वल टू अल्फा है, तो ई जो है वो हमारे पास माइनस एम जी ए कॉज अल्फा रह जाएगा। ये टोटल हमारे सिस्टम का ई आएगा। अब हम जाते हैं, इस सारे को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। हमने आज जो एग्जांपल्स की हैं, टोटल की तो थोड़ी सी हैं, लेकिन ये कि इसमें आपको थोड़ा सा क्लियर हो गया होगा कि ये लैग्रांजियन और हैमिल्टोनियन कैसे फाइंड आउट करते हैं। एक तो फॉलिंग मास की वहां से हमारे पास न्यूटोनियन इक्वेशन ऑफ मोशन आ गई, ये सारा है। वहां पे आपके पास एल आ गया हाफ एम एक्स डॉट स्क्वायर, ये आपके पास आ गया माइनस एम जी एक्स, और ये वो मास था जो ऊपर से नीचे की तरफ गिर रहा था, फ्री फॉल था अंडर द ग्रेविटेशनल फोर्स फील्ड। फिर आपने पेंडुलम की कि अगर पेंडुलम एक सपोर्ट के साथ अटैच है और सपोर्ट जो है वो मूव कर रही है एक्स एक्सिस पे, पेंडुलम आपका वाई एक्सिस के अकॉर्डिंगली है, अलोंग है, तो उसके लिए आप लैग्रांजियन कैसे फाइंड आउट करोगे। काइनेटिक एनर्जी जाहिर है दोनों की काइनेटिक एनर्जी होगी, पोटेंशियल एनर्जी दोनों के लिहाज से पोटेंशियल एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी आपकी आ जाएगी हाफ एम एक्स डॉट स्क्वायर प्लस हाफ स्मॉल एम, वेयर कैपिटल एम इज द मास ऑफ द सपोर्ट एंड स्मॉल एम इज द मास ऑफ द पेंडुलम, हाफ स्मॉल एम एक्स डॉट प्लस एल थीटा डॉट कॉस थीटा होल स्क्वायर प्लस एल थीटा डॉट साइन थीटा होल स्क्वायर, फिर एल इज द लेंथ ऑफ द पेंडुलम एंड थीटा इज द एंगल ऑफ द पेंडुलम फ्रॉम द वर्टिकल एक्सिस, एंड वी इज माइनस एम जी एल कॉस थीटा फ्रॉम हियर, यू कैन कैलकुलेट द लैग्रांजियन एज वेल एज हैमिल्टोनियन इफ यू वॉन्ट टू। उसके बाद जी डिफ्रेंसिएशन जब आप करोगे उसे सपोर्ट कोऑर्डिनेट एक्स आ जाता है और वहां से आप थीटा डबल डॉट और एक्स डबल डॉट में इक्वेशन आपके पास आ जाएगी, और उसके बाद आप थीटा के अंदर इक्वेशन इसको ले आओगे, और उसके बाद फिर आप वही काम करोगे कि जी वैल्यूज पुट की, लैग्रांज इक्वेशन निकाली, लैग्रांज इक्वेशन आपके पास ये आ जाएगी जो एट द एंड आपको दी गई है। लैग्रांज इक्वेशन जो आपके पास आई वो ये आ गई, थीटा डबल डॉट प्लस एक्स डबल डॉट ओवर एल कॉस थीटा प्लस जी ओवर एल साइन थीटा, दिस वॉज योर लैग्रांज इक्वेशन। ये आपके पास लैग्रांज इक्वेशन आ गई और ये इक्वेशन ऑफ मोशन है ऑफ द सिस्टम। और उसके बाद जी लैग्रांज इक्वेशन ऑफ मोशन के बाद हमने उसके स्पेशल केसेस देख लिए कि अगर एक्स डबल डॉट गोज टू जीरो हो तब क्या होगा, थीटा डबल डॉट गोज टू जीरो हो तब क्या होगा। उसके बाद हम आम पेंडुलम की तरफ आए कि एक आम पेंडुलम है, लेंथ एल का है, मास उसका एम है, उसका जी मोमेंटम क्या होगा, किस तरह का होगा, उसकी ग्रेविटेशनल एनर्जी है जाहिर है उसके ऊपर एक्ट कर रही है ग्रेविटेशनल फोर्स, उसकी वजह से उसका एच क्या बनेगा। एच जब आपके पास बन जाएगा तो वहां से आप इक्वेशन ऑफ मोशन हैमिल्टोनियन इक्वेशन ऑफ मोशन निकाल सकते हो, हैमिल्टोनियन जब आपके पास होगा जाहिर है आप हैमिल्टोनियन इक्वेशन ऑफ मोशन निकाल सकते हो, और वो आपके पास क्या होगी, कोऑर्डिनेट का डॉट क्यू डॉट पार्शल एच बाय पार्शल पी होता है, और पी डॉट अगर आप लेते हो तो वो पार्शल एच बाय पार्शल क्यू होता है, तो यहाँ पे क्यू क्या है, जाहिर है थीटा है, हियर क्यू इज इक्वल टू थीटा, तो थीटा डॉट जो है वो आपके पास है पी ओवर एम एल स्क्वायर, और पी डॉट जो आपके पास आएगा वो आपके पास आएगा माइनस एम जी एल साइन थीटा। उसके बाद हमने ये थोड़ा सा देख लिया ग्राफ कैसा होगा इसका, एनर्जी कंजर्व होगी, अगर एनर्जी एम जी एल से कम है तो ये देखें विद इन दिस थिंग ये ग्राफ होगा एम जी एल से कम एनर्जी के लिए, अगर एनर्जी एम जी एल से ज़्यादा हुई तो ये पेंडुलम रोटेट भी करना शुरू कर देगा, और साथ साथ मूव तो कर ही रहा है, इस तरह मूव तो कर ही रहा है, रोटेट भी करना शुरू हो जाएगा, और उसके साथ कैसे इंक्रीज होगा और कैसे डिक्रीज होगा एंगुलर मोमेंटम उसके लिहाज से इसकी मोशन कम या ज़्यादा होगी। उसके बाद हम स्प्रिंग की बात की कि जी स्प्रिंग कांस्टेंट है और यहाँ पे आपकी है अर्थ
और अर्थ के ऊपर स्प्रिंग के ऊपर जो मास लटका हुआ है ज़ाहिर है ग्रेविटेशनल फोर्स फील्ड में है, उसकी वजह से हैमिल्टोनियन कैसा होगा उसका? हैमिल्टोनियन जो है 1/2mp² प्लस के ओवर 2q - l² होगा, वेयर एल इज द ओवरऑल लेंथ ऑफ द स्प्रिंग टिल विच इट कैन गो। ये सारी की सारी जो है ये एल है, और क्यू जो है ये वो ये लेंथ है कि जो कम से कम लेंथ होगी। तो जी वहां से इक्वेशन ऑफ मोशन आप निकाल सकते हो, क्यू चेंज हो रहा है, ठीक है। तो क्यू पे जो इक्वेशन ऑफ मोशन क्यू के लिहाज से निकल सकती हैं वो क्या निकल सकती हैं? उसके बाद हमने दो मासेस ले लिए अटैच टू द थ्री स्प्रिंग्स एंड एंड्स ऑफ द स्प्रिंग्स आर अटैच टू द वॉल्स, और उसके बाद फिर हमने उसके लिहाज से हैमिल्टोनियन देख लिया जिसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम था, तो वो मैंने काट के तो आपके लिए लिख दिया। उसके बाद फिर आगे हमने टॉरस वाला प्रॉब्लम देख लिया कि एक टॉरस है और उसके अंदर एक बीड मूव कर रहा है, वो विद इन द टॉरस भी मूव कर रहा है, क्योंकि टॉरस भी मूव कर रहा है तो बीड की मोशन अलॉन्ग विद द टॉरस भी है। उसके लिहाज से हमने काइनेटिक एनर्जी देखी, पोटेंशियल एनर्जी देखी, सम ऑफ एनर्जीज देखा हैमिल्टोनियन है, नेगेशन ऑफ यानी काइनेटिक एनर्जी माइनस पोटेंशियल एनर्जी देखी तो लैग्रांजियन फंक्शन आ गया, और वहां से आप देख रहे हो जी लैग्रांजियन फंक्शन आ गया, लैग्रांज इक्वेशन भी आ गई, हैमिल्टोनियन फंक्शन आ गया, वहां से हैमिल्टोनियन भी निकाल सकते हो। तो उसके बाद लैग्रांज इक्वेशन है उनको सॉल्व कर लिया, हैमिल्टोनियन आप दिखा सकते हो कि ये टोटल एनर्जी ऑफ द सिस्टम है। और इसके साथ ही आज का हमारा लेक्चर ख़त्म होता है स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप अच्छी तरह से इसको करेंगे, और इसके अलावा भी कुछ प्रॉब्लम्स आपको मिलते हैं मुख्तलिफ बुक्स में, तो आप उसको देखें, आप उसको करें, प्रैक्टिस करें, क्योंकि मैथमेटिक्स जो है वो प्रैक्टिस करने से ही आता है, प्रैक्टिस के बगैर वो नहीं आएगा। सिर्फ ये देख लेने से, यही एग्जांपल्स करने से आपको नहीं इतना ज़्यादा आएगा, कि अगर आप साथ में और बुक्स भी ले लो एनालिटिकल डायनेमिक्स की, कोई भी और बुक्स चाहे वो इंडियन बुक्स हों, जहाँ की मर्जी हो, और आप देखेंगे आपकी असाइनमेंट्स जो हैं वो भी अक्सर इन्हीं बुक्स में से ही हैं कि जी और प्रॉब्लम्स हैं उनको कैसे सॉल्व करना है, आप देखो आप करो, करोगे तो आपको आएगा, बगैर की आपको नहीं आएगा। तो प्रॉब्लम्स हैं वो कुछ आपकी अपनी बुक में से होंगे, कुछ फॉर्म सीरीज वाली बुक में से होंगे जो असाइनमेंट के प्रॉब्लम हैं, और कुछ इधर उधर की बुक्स में से होंगे। तो होपफुली आप इनको बहुत अच्छी तरह करेंगे, और अब हम अगले लेक्चर में इंशाल्लाह जनरेटिंग फंक्शन पढ़ेंगे। इसके साथ ही आप लोगों से इजाज़त है जी, थैंक यू।